जामनेर बेटावत मॉब लिंचिंग मुख्य आरोपी अद्याप मोकाट बेटावद खुर्द जामनेर मॉब प्रकरणाला प्रकरण दिवस उलटूनही मुख्य सूत्रधाराला अटक न संताप व्यक्त होता है जरगंव जिल्हा एकता ने उपमुख्यमंत्री अजित पवार यंची भेट घेऊन तपासात मकोका लागू तपासी अधिकारी बदलणे मुख्य आरोपीला अटक पीडित कुटुंबाला संरक्षण पंचवीस लाखांची मदत व सरकारी नोकरी अशा मागण्या केल्या अजित दादांनी तक्रार गांभीर्याने घेत पोलीस अधीक्षक व पोलीस महासंचालकांना चौकशीचे आदेश देण्याचे आश्वासन दिले या घटनेमुळे अल्पसंख्याक समाजात भीतीचे वातावरण असून तातडीने कारवाईची मागणी होत आहे पाहत रहा सी टाइम्स न्यूज लाइव मुख्य संपादक जुनेद खान के सी बात करू सरूर मीडिया वाला ना करेंगे तो मीडिया आते ही दिल खाली कर देता है फिर फायर कर देता है ही ओपन मार्केट ना करेंगे तो रियो रियो ओपन मार्केट ना ये तालेगम के ये तिकडे दादा ते दादांचं

सुलेमान पठान का इंतकाल से मारा उसके ताल्लुक से हमने पूरा डिटेल एक निवेदन और तकरार अर्ज सबमिट किया जिसमें हमने टोटल उनको आठ डिमांड की सबसे पहले डिमांड वही की हमने कि एसआईटी आई टी डिक्लेयर हुई है लेकिन एसआईटी में वही आयो है जो मधुकर कासार साहब है जो वहाँ पे राजकीय दबाव के नीचे काम करते हैं उसके एक मिसाल की कल फिरियादी और उनकी पूरी पार्टी वहाँ पर गई कि हमारे जो स्टेटमेंट में हमने आरोपी का नाम बताया वो आरोपी खुला घूम रहा है उसको क्यों नहीं आप अटक कर रहे उन्होंने कहा कि आपके नाम के या आपकी इसको हमको कोई ज़रूरत नहीं यहाँ से निकल जाओ ऐसा करके आयो ने उनको वहां से निकाल दिया और दूसरी इंपॉर्टेंट बात इसमें यह है कि जो वन ट्वेंटी भी यानी एक साथ दो एस पी साहब ने परसों पालक मंत्री साहब ने हा बोला था वो अभी तक लगाया नहीं गया जिसमें वो लगाना चाहिए सबसे तीसरी इंपॉर्टेंट बात ये कि मौकों का लगाने का इसमें जो हमारी

रश्मि शुक्ला मैडम शी बोलतो, उलट इत्याप्रमा उलटा धीर दिला दिलाजी करू ना तुम्हें सगड़े आटी च आटी मगन साँ सर्वतोपरी तुम्हारा सोबत है इस तरह से उन्होंने बोल के हमको एक मेंटली सपोर्ट किया कि एक डेप्यूटी सीएम सत्ताधारी पक्ष का होने के बावजूद भी उन्होंने सब किया हमने खास करके इस निवेदन के साथ वहां की जो व्हाट्सएप uh, पे जो पोस्ट आ रही है एक को मारे, अभी जो इनके सामने आ रहे हैं उनको भी हम जान से मार जा हमने वो पोस्ट और वो उसका फोटो भी हमने साथ में दिया हमने तीन आरोपियों पे अभी तक पुलिस कार्रवाई नहीं करी रही और तीनों के नाम भी दिए उसमें क्या उसमें पवन भावस्कर हो कैपे चालक मारी हो चेतन हो इनको क्यों अरेस्ट कर रही नहीं पुलिस अभी तक के अगर उनको अरेस्ट करती है पुलिस आज छह दिन हो गए आज रिमांड लेने को अभी तक के अगर ये होता नहीं तो ये कहीं तभी दबाया जा रहा है कोई तो भी पॉलिटिकल दबाव आ रहा है इसलिए हमारी आज हमने अजीत दादा से मांग कि आयो, कासार की है उनको निकाल दिया जाना चाहिए और एच डी पी ओ रैंक के आदमी को ही आयो बनाना चाहिए इतना कहा उन्होंने हा कह के सुनी अभी पुलिस अधीक्षक को मैं बुलाने वाला हूँ वो वा आने वाले प्रोटोकॉल के तहत मैं जब उनको ये सब बातें कहूंगा ऐसा उन्होंने कहा हमने उनका भी शुक्रिया अदा किया अल्लाह का भी शुक्र अदा करते कि हमारी बात उनके कानों तक पहुँचे और इन अल्लाह की दाद से उम्मीद है कि हमारे इस निवेदन पे इस कंप्लेंट पे जरूर कार्रवाई होंगी शुक्रिया फारूक शेख एकता संगठन जलगा